दुनिया के 3 ऐसे पक्षी जो खतरनाक होने के साथ साथ बेहद ही निर्दयी होते हैं। नंबर 3 लॉगरहेड श्राइक बर्ड। मासूम सी दिखने वाली ये चिड़िया बेहद निर्दयी और क्रूर होती है, क्योंकि ये चिड़िया पहले तो अपने शिकार की गर्दन तोड़कर उसे मार डालती है और फिर नुकीले कांटों पर उसे लटकाकर नोच नोच कर खा जाती है। नंबर 2 ग्रेट व्हाइट पेलिकन। थैलीनुमा चोंच वाला ये पक्षी बेहद खतरनाक और शातिर शिकारी है, जो एक बार में कई सारी मछलियों को अपनी चोंच में भरकर निगल जाता है। भोला सा दिखने वाला ये पक्षी इतना खतरनाक है कि अपने पास आने वाले छोटे पक्षियों को अपनी चोंच से पकड़कर जिंदा गटक जाता है। नंबर 1 सीगल। समुद्री इलाके के पास पाए जाने वाला ये पक्षी खतरनाक होने के साथ बेहद ही गुस्सैल और निर्दयी होता है। ये पक्षी अपने शिकार को पहले तो पानी में डुबाकर मार डालता है और फिर अपनी बेहद नुकीली चोंच से उसे नोच नोच कर खा जाता है।